Well, no end to misery for Delhi NCR residents despite a decrease in heavy rainfall. Large parts of roads have caved in right in the heart of national capital. One near the India Gate, an area which houses the central government, while the another road has caved in Greater Kailash Part 2 area. Not just that, but the roads, but the rivers also remain a cause of concern. Yamuna has breached the danger mark, raising flood warning for the national capital. However, even as apathy troubles citizens, authorities rather seem to like playing blame game. Now, Delhi LG visited the Yamuna Bazaar near Yamuna River but failed to provide any assurance. He rather hit out at the Kejriwal government, alleging underpreparedness and ignorance of Yamuna banks. ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं दरअसल ये है यमुना का ही पानी और लेकिन ये यमुना नदी नहीं है। यमुना की धारा आपको बहती हुई जरूर नजर आ रही है लेकिन दरअसल है ये दिल्ली में यमुना नदी से सटा हुआ इलाका। जिस जगह पर मैं मौजूद हूँ दरअसल यहाँ पर अमूमन पानी नहीं रहता, यहाँ से कुछ दूरी पर जरूर यमुना नदी है, करीब 500 से 600 मीटर की दूरी पर यमुना नदी बहती है लेकिन आप देखिए कि पानी जो है अब इन निचले इलाकों में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। आसपास जो है जंगल का इलाका आप रहे पेड़ पौधे हैं और यही एक खतरा है क्योंकि लगातार जब मैं और मेरे साथी धीरज यहाँ पे जब रिपोर्ट कर रहे थे तो इस दौरान हमने देखा कई जलीय जीव जो हैं वो यहाँ पे बहते हुए नजर आ रहे हैं, चाहे वो जोंक हो, हमने तो सांप को भी यहाँ पर पानी में तैरते हुए देखा। बहुत ज्यादा ये जानलेवा जरूर हो जाता है लेकिन यहाँ पे जो निचली बस्ती में रहने वाले लोग हैं वो मजबूर हैं। आप देखिए मेरे जब घुटनों तक पानी भरा हुआ है, उधर की तरफ अगर बाई ओर की तरफ आप नजर दौड़ाएंगे तो जहाँ पे जो निचली बस्तियों में कुछ लोग थे वो अपना सामान वगैरह छोड़कर जाने को मजबूर हैं क्योंकि उनके सामने और कुछ रास्ता नहीं था। Right now, Delhi is on high alert over the rains. We are seeing that the water level at Yamuna also continues to rise. But apart from that, we have seen for the past few days there have been a lot of incidents where the roads have caved in, the potholes have come up. Right now, I'm standing at one particular place at Greater Kailash Part 2, where this whole area that I'm showing you right now, this had, you know, the pothole had come up and the PWD got the information about it at around, you know, 8 a.m. early morning. And right now, you can clearly see that the work is going on. The PWD department has almost covered this pothole. But, you know, early in the morning when there was a pothole here, we did see the Delhi Traffic Police issuing an advisory, advising people to, in fact, you know, not use this route. The Cabinet Minister Saurabh Bhardwaj, who comes from this very constituency, even he advised people to not use this route for going, you know, to Greater Kailash Park, to Sia Park, Alaknanda, but rather go straight to Nehru Place flyover and then take a U-turn from it. But right now we're showing you in the visuals here how the work is going on. The traffic flow, if you talk about, that has also started here. But the question still remains that all this apt action that we are seeing right now, why couldn't it been done prior to the monsoon so that the people do not face such kind of difficulty? दिल्ली में बारिश होते ही तमाम जगहों पे जल भराव और सड़कें गड्ढे में बदलती हुई दिखी। इस समय हम इंडिया गेट सर्कल पर मौजूद हैं और ताजा तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं। आप साफ तौर पे देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ 5 फुट गड्ढा हो गया है, सड़क जो है वो एक तरीके से कहा जा सकता है गड्ढे में बदल गई है। इसके बाद की तस्वीर हम आपको दिखाना चाहेंगे इस गड्ढे की वजह से, चूंकि ये जो सड़क है बेहद महत्वपूर्ण सड़क है, इसी सड़क से होते हुए संसद भवन की तरफ रास्ता जाता है, साथ ही साथ नॉर्थ ब्लॉक साउथ ब्लॉक की तरफ रास्ता जाता है, रेल भवन की तरफ रास्ता जाता है। इतना ही नहीं, यहाँ से अगर हम बात करें तो हाई कोर्ट का ये रास्ता है, ऐसे में एक तरीके से ट्रैफिक की समस्या जो है वो पैदा हो गई है। हालांकि ट्रैफिक पुलिस के जवान जो है वो यहाँ पर मुस्तैद है और लोगों को लगातार गाइड कर रहे हैं, साथ ही साथ एनडीएमसी के अधिकारी जो हैं वो भी मौके पे पहुंचे हुए हैं और इस गड्ढे को ढकने की कवायद की जा रही है। लेकिन जाहिर तौर पर ये कोई पहली तस्वीर नहीं है, इससे पहले भी हमने दिल्ली के कई इलाकों में इसी तरीके से सड़क को गड्ढे में बदलते हुए देखा है। साथ ही साथ बारिश होने के बाद तमाम जगहों पे जल भराव देखने को मिला, ऐसे में सवाल जरूर खड़े होते हैं और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन पर निश्चित तौर पर सवाल खड़े होते हैं और निश्चित तौर पर आखिरकार इसका जिम्मेदार कौन है, ये एक बड़ा सवाल है। बहरहाल एनडीएमसी के अधिकारी जो हैं वो मौके पे मौजूद हैं और इस गड्ढे को ढकने की कवायद
की जा रही है।